This is an ABP Life podcast. टेक्नोलॉजी का बहुत कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव दोनों ही यूज हम अब देखते आ रहे हैं. इफ यू टॉक अबाउट AI, हमने पीएम मोदी जी की आवाज में जिस तरह से AI का यूज करके गाने बनाए गए वो डिस्ट्रक्टिव यूज तक भी हमने देखा है. मीम्स बहुत फैली हुई है. और अगर हम कंस्ट्रक्टिव यूज की बात करें जिस पर आज हम स्ट्रेस करेंगे अगर टेक्नोलॉजी की, तो रोबोटिक सर्जरी पे आज हम आपके साथ बात करेंगे. द प्रेजेंट एंड द फ्यूचर ऑफ रोबोटिक सर्जरी. हाय, मैं हुमांशी आपके साथ ऑन एबीपी लाइव पॉडकास्ट. और आज क्रैकिंग कॉन्वर्जेशंस में हमारे साथ में बातचीत करने के लिए हैं डॉक्टर अतुल मिश्रा, डायरेक्टर एंड हेड ऑफ ऑर्थोपेडिक्स एट फोर्टिस हॉस्पिटल नोएडा. वेलकम टू एबीपी लाइव पॉडकास्ट सर. थैंक यू हुमांशी. नो, यू राइटली सेड दैट टेक्नोलॉजी कैन बी, इट इज अ डबल एज्ड स्वॉर्ड. यस, एब्सोल्युटली. एंड इट can be fruitful, it can have a negative impact as well. But medical science jo hai aur usme bhi surgical surgery is for the benefit of the mankind. And if we see the genesis, hum agar knee replacement surgery ki baat kare aur knee replacement surgery ka jo genesis hai uske upar agar hum gaur kare, in spite of initial failures in 70s, the concept came in 72 73, of robotic surgery, of knee replacement. Okay. And like incidentally 73 mein hi knee replacement, tricompartmental knee replacement ka successful surgery hua, and it is also the year of birth of mine. Oh. But anyway, the knee replacement surgery gradually underwent many changes. Okay. And then 4 or 5 years back, pre-COVID, robotics for knee replacement was launched. Ultimately, it is the surgical precision. हम किस तरीके से एक damaged knee को, जिस patient की टांग टेढ़ी हो गई है, rotate होके अलग अलग तरीके की deformities आ गई हैं, उसको हम बिल्कुल वैसा बना के दें जैसा कि वो बीमारी से पहले था. Okay. That is the aim. It should be a mobile, painless, stable joint. Okay. So stability, mobility and pain-free living. ये तीन hallmarks हैं, तीन pillars हैं knee replacement के. Gradually over the years, conventional instrumentation, then to improve accuracy, computer-aided navigation system, and now robotics. Okay. And augmented reality. Okay. Another addition to it has come. ये क्वेश्चन मैंने बात के लिए रखा था जिसको हम डिटेल में जरूर से बात करेंगे. सो इट इवॉल्व्ड अराउंड, इट स्टार्टेड, द कंसेप्ट स्टार्टेड अराउंड 7-8 maybe 10 years बैक इन US, एंड ग्रेजुअली द इम्प्लांट कंपनीज दे कोलैबोरेटेड विद द बायोमेडिकल इंजीनियर्स. ओके. एंड देन फर्स्ट रोबोटिक मशीन मे बी 6 or 7 years बैक इट केम इनटू कंसेप्ट. इन इंडिया और इन द वर्ल्ड? इन द वर्ल्ड. इन द वर्ल्ड. ओके. इंडिया में द रिवॉल्यूशन हैज कम इन लास्ट प्रोबेबली 8 months फॉर जॉइंट रिप्लेसमेंट. बट रोबोटिक्स इन अदर सब स्पेशलिटीज लाइक कैंसर सर्जरी, गाइनी कैंसर सर्जरी, यूरोलॉजी एंड एब्डोमिनल सर्जरीज, इट इज देयर फॉर लास्ट 7-8 years, इट इज देयर. नाउ द कंसेप्ट व्हाई दिस इज इवॉल्विंग, इट इज ओनली फॉर द to give more benefit to the patient. हम मरीज को जहाँ पर 2 से 3 कभी कभी 6 महीने भी लगते हैं conventional method से knee replacement के बाद mobile और normal होने में, तो नई technology अगर एक अच्छा outcome दे सकती है then why not? Yes, of course. But अब हम थोड़े से basic questions पर आ जाते हैं. Robotic surgery को अगर हम आम भाषा में अगर हम देखें, अगर कोई medico नहीं है और अगर किसी को ज़रूरत है, उसके दिमाग में सबसे पहला सवाल शायद यही आएगा, robotic surgery में क्या robots ही surgery करेंगे? तो क्या ये पूरी surgery कैसे होती है? क्या robots ही पूरी surgery कर रहे होते हैं? Human involvement कितना होता है? अगर आप इसके बारे में बताएं. Basically, it is robotics in surgical practice are 2 types. Okay. Active and semi-active. Achha, okay. Now, active robot or a semi-active robot ka matlab ye hai ke active robotics mein it is the robotic arm which is doing the surgery. But ultimately
the movement of the robotic arms is controlled by the surgeon who is sitting on the console. Semi-active जो होता है उसमें it is a combination of surgeon as well as robot. अगर क्योंकि हमारी हिंदी audience भी है, अगर आप उनके लिए हिंदी में भी ये please convert करके बताएं. जो fully active robotic surgery है उसमें robotic arm surgery करती है, लेकिन robotic arm का control surgeon के पास होता है. सर्जन डायरेक्टली सर्जिकल फील्ड में नहीं है. Okay. वो सर्जिकल फील्ड से 10 मीटर दूर बैठा है, लेकिन कंसोल पे बैठ के लाइक अ आप मतलब उसको कंट्रोल कर रहे हैं. ही इज कंट्रोलिंग पेशेंट. सर्जन के फिंगर के मूवमेंट से रोबोट की आर्म का मूवमेंट होता है इन द एब्डोमेन. एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि रोबोट जो भी कर रहा है वो हम उससे करवा रहे हैं. इसी तरीके से एक सेमी एक्टिव सिस्टम होता है जिसमें रोबोट की आर्म को, रोबोट के हाथ को कह सकते हैं, सर्जन पकड़ता है और सर्जन ट्रिगर दबाता है जिससे रोबोट की आर्म एक्टिव हो जाती है. ओके. जो प्रिसीजन एक रोबोट की आर्म, क्योंकि ये मैकेनिकल आर्म है तो जो प्रिसीजन वो रोबोटिक आर्म दे सकती है वो ह्यूमन आर्म नहीं दे सकता. अच्छा. इसी में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, इसी में कंप्यूटर और इसी के अंदर ऑगमेंटेड रियलिटी इनकॉर्पोरेट होते हैं. इस सवाल को मैं थोड़ा और डिटेल में जानना चाहूँगी, चूँकि आपने ये लास्ट में बात कही, बिकॉज आपने ये बात कही कि हम ही कंट्रोल कर रहे हैं रोबोट को, हम ही रोबोट से सब करवा रहे हैं. सो व्हाई वी आर चूजिंग अ रोबोट, हम वो क्यों नहीं कर सकते जब हम ही करवा रहे हैं? मैं इसको बिल्कुल सिंपल शब्दों में आपको इलैबोरेट करके एक एग्जाम्पल के साथ बताता हूँ. सर्जरी में, चाहे वो पेट की सर्जरी हो चाहे नी रिप्लेसमेंट हो, एंड हम नी रिप्लेसमेंट की बात करेंगे क्योंकि हमारा जो टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट है वही है आज का. नी रिप्लेसमेंट में हमको घुटना खोल के, और घुटने खोलने के बाद में उसकी जो कैप है, जो डैमेज कैप है, हमें डैमेज कैप हटानी है. ओके. और डैमेज कैप हटा के उसके ऊपर एक नया कैप लगाना है. ओके. ये दिस इज द बेसिक्स ऑफ नी रिप्लेसमेंट. ठीक है. टू, और साथ में हमको एक प्रॉपर अलाइनमेंट भी देना है लेग को. जी. वो जो प्रिसीजन है वो कन्वेंशनल इंस्ट्रूमेंट्स के साथ भी आता है, लेकिन कन्वेंशनल इंस्ट्रूमेंट्स में सॉफ्ट टिश्यू का डिसेक्शन और हड्डी की कटिंग बहुत ज़्यादा होती है. Okay. अब अगर हमें यही कटिंग मिलीमीटर्स में करनी हो, इन मिलीमीटर रादर देन इन सेंटीमीटर, तो जो प्रिसीजन चाहिए वो एक मैकेनिकल आर्म ही दे सकता है विद अ प्री फेड इंफॉर्मेशन टू द कंप्यूटर. एंड जब ये रोबोटिक सर्जरी नहीं थी तब ये हम कैसे कर पाते थे? तब हम ये कॉम्प्रोमाइज करते थे कि हम बोन को जितना हमें निकालना है उससे ज़्यादा हमें निकालना पड़ता था. और अब वही चीज़ बिकॉज ऑफ रोबोटिक्स मिनिमम है. तो बोन, जो पेशेंट का नेटिव जो हड्डी है उसको हमें मिनिमम से मिनिमम काटना पड़ता है. दूसरा, घुटने के आसपास के सॉफ्ट टिश्यूज को हमें काफ़ी कुछ खोलना पड़ता था बैलेंस करने के लिए. वो सब चीज़ें अब नहीं करनी पड़ती. ओके. तो इसलिए, क्योंकि ये टिश्यू प्रिजर्विंग प्रोसीजर है, जो आउटकम्स हैं वो बहुत प्रॉमिसिंग है. सर्जरी के बाद पेन जो होता है वो पेशेंट्स को बहुत कम है, और जब ये सब चीज़ें कम हैं तो जो रिकवरी है वो फास्ट है. जो पेशेंट नी रिप्लेसमेंट के बाद 3 या 4 महीने में अपनी कार चलाता था, आज 1 महीने में चला रहा है. आफ्टर ऑप्टिंग रोबोटिक सर्जरी. यस यस यस. सो अगर हम रोबोटिक सर्जरी के उन पहलुओं पर बात करें, अगर हम जिन्हें सोचते हैं कि भाई ये तो नहीं हो सकता, ये सॉल्व नहीं हो सकता, लेकिन आज हम रोबोटिक सर्जरी से उसे सॉल्व कर रहे हैं, या हम फ्यूचर में देख रहे हैं कि हम इन कॉम्प्लेक्स सिचुएशंस को भी रोबोटिक सर्जरी से सॉल्व कर सकते हैं, तो वो क्या क्या है? इसमें एक एग्जांपल मैं देता हूँ आपको कि सपोज किसी मरीज के घुटने में दर्द है. ओके. हमने उसको इवैल्यूएट किया और उसमें हमने देखा कि घुटने का सिर्फ 10% या 15% हिस्सा ही खराब हुआ है. अच्छा. okay. और बाकी सारा घुटना बिल्कुल सही है. तो ऐसी कंडीशन के अंदर हमें पूरा घुटना बदलने की ज़रूरत नहीं है. ओके. अगर हम घुटने का सिर्फ वो 15% या 20% वाला हिस्सा ही चेंज कर दें तो मैटर सॉल्व हो जाएगा.
पेशेंट विल बी बैक इन देयर रूटीन एंड बैक इन टू देयर लाइफ वेरी फास्ट. इंसिजन का साइज बहुत ही छोटा हो जाएगा क्योंकि इंसिजन घुटने में उसी जगह देंगे जहां पर वो हिस्सा खराब है. ओके. तो पूरा नी रिप्लेसमेंट ना करके सिर्फ घुटने का 20-15% पार्शियल नी रिप्लेसमेंट करना, ये कन्वेंशनल और नॉर्मल मेथड्स के लिए पॉसिबल नहीं था. ओके. रोबोटिक्स के साथ में ये चीज नाउ, दिस पर्टिकुलर एंटिटी इज नाउ पॉसिबल. तो उसमें अगर किसी पेशेंट को 60 की एज ग्रुप में घुटने का सिर्फ एक ही हिस्सा खराब है तो उसे हम पार्शियल नी रिप्लेसमेंट सर्जरी बोलते हैं एंड दैट इज वेरी वेरी एक्यूरेट और वो बहुत सिंप्लीफाई हो गई है विद रोबोटिक्स. और अगर हम नी रिप्लेसमेंट या अगर हम बोन्स के अलावा बात करें रोबोटिक सर्जरी, कौन कौन से कॉम्प्लेक्स इश्यूज को इन मेडिकल अगर हम फील्ड देखें तो सॉल्व कर सकती है अपार्ट फ्रॉम ऑर्थोपेडिक्स फील्ड, किस चीज़ों को सॉल्व कर सकती है अपार्ट फ्रॉम ऑर्थोपेडिक्स? एक अनदर वी इमेजिन अ सिनेरियो कि किसी को पेट में ट्यूमर है, कैंसर है और उसमें पेट में जो है खून की नली या पेशाब की नली के आसपास वो फैल गया है. अब उसे सर्जिकल प्रिसिशन के साथ निकालना है लेकिन खून की नली डैमेज नहीं होनी चाहिए या पेशाब की नली जो है वो डैमेज नहीं होनी चाहिए. तो माइक्रो मिलीमीटर्स के अंदर जो डिसेक्शन है वो डिसेक्शन ह्यूमन हैंड्स के लिए इतना पॉसिबल नहीं होता. वहाँ पे जो इमेजिंग मोडालिटी है, इमेजिंग मतलब MRI या CT स्कैन करके ये आउटलाइन करते हैं कि वो ट्यूमर कहाँ पर कितना फैला हुआ है. ओके. वो इन्फॉर्मेशन रोबोट को फीड की जाती है. ओके. रोबोट में जो कंप्यूटर होता है वो एक टिश्यूज को बचाते हुए नेविगेशन की तरह जो हम गूगल मैप्स यूज करते हैं वैसा एक नेविगेशन का रास्ता, कॉम्प्लेक्स रास्ता डिवाइस करता है. ऑफ कोर्स इसमें सर्जन का भी रोल है कि कहाँ से जाना है. और रोबोट के जो आर्म्स होते हैं दे आर लाइक पिंसर्स. ओके. 4 या 5 आर्म्स होते हैं. हाँ. वो आगे से काफी बारीक और पॉइंटेड हैं. दे कैन नेगोशिएट दैट नेविगेटेड ट्रैक एंड गो अप टू द रीचेस ऑफ द ट्यूमर जहां पर हम देख नहीं सकते और जा नहीं सकते. लेकिन इमेज में क्योंकि वो हमने फीड किया हुआ है और इमेज में अगर सामने से हम देख रहे हैं कि ये एक ट्यूमर है लेकिन इस ट्यूमर को हटाएंगे तभी उसका नीचे का हिस्सा हमें दिखेगा, लेकिन वो आर्म जो है साइड से नेगोशिएट करता हुआ चला जाएगा और वहां से उसे कट कर देगा. तो ये सारे एडवांसेस हैं रोबोटिक्स. एक ऐसा सवाल पूछने वाली हूँ जिसका जवाब आई डोंट नो ये सवाल भी सही है या नहीं, बट क्योंकि रोबोटिक सर्जरीज आ चुकी हैं, रोबोट्स आर परफॉर्मिंग दी सर्जरीज, रोबोट्स वर्सेस डॉक्टर, हु इज बेटर? लुक, इट इज नॉट समथिंग के इट इज रोबोट वर्सेस डॉक्टर. किसी भी रोबोटिक सर्जरी में जो कंट्रोल है वो हमेशा सर्जन के पास होता है. ओके. क्योंकि सर्जन ही डिवाइस करता है कि क्या नेविगेटेड रास्ता रहेगा. रोबोट को तो मालूम ब्रेन इज सर्जन्स ब्रेन, इट्स ऑल सर्जन्स ब्रेन, इट इज द ह्यूमन ब्रेन विच इज इन कोलैबोरेशन विद द मैकेनिक्स, बायो मैकेनिक्स ऑफ द रोबोट. और दोनों एक साथ करते हैं काम तभी हमें वो सक्सेस मिलती है. एग्जैक्टली. अब क्योंकि हम इस टेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं एंड वी ऑल नो कि नई नई तकनीक, नई नई टेक्नोलॉजीज दैट कम्स विद अ कॉस्ट, सो रोबोटिक सर्जरी अगर कोई आम इंसान अपनाना चाहता है या लाइक अगर इस इंटरव्यू को देखने के बाद ही अगर किसी को लगे कि यार ये तो बहुत अच्छा है और मुझे ऑप्ट करना है, कितना कॉस्ट इफेक्टिव होगा या नहीं होगा, या क्या इस दिशा में कोई काम चल रहा है कि भाई हम रोबोटिक सर्जरी को कॉस्ट इफेक्टिव बनाएं ताकि हर आदमी की रीच में आए? देखिए, इसमें दो पहलू हैं. पहली चीज़ ये कि हर पेशेंट को रोबोटिक सर्जरी की ज़रूरत नहीं है अभी. ओके. हर मरीज़ की जो बीमारी है वो इंडिविजुअलाइज्ड होती है. ठीक है. उसका बीमारी के बाद में नी रिप्लेसमेंट की खासकर अगर बात करें जो एक्सपेक्टेशन रेशियो है वो डिफरेंट होता है. एग्जाम्पल, अगर कोई अभी मैंने कुछ दिन पहले मैंने एक सुप्रीम कोर्ट लॉयर हैं उनको ऑपरेट किया. ओके. 47 ईयर ओल्ड लेडी
एंड हर कंट्री वो था उनका जो वो रिक्वायरमेंट वॉज के डॉक्टर साहब मेरे को एक कोर्ट रूम से दूसरे कोर्ट रूम जाना होता है. आई हैव अ वेरी हेक्टिक लाइफ स्टाइल. मैं एक महीने के अंदर आई वॉन्ट टू बी बैक इन द कोर्ट. ओके. और उनका घुटने का एक पर्टिकुलर हिस्सा खराब था. नाउ दीज आर द पेशेंट्स जिनको वी यूज रोबोटिक्स. वी डू अ पार्शल. हम घुटने का उतना हिस्सा हमने ठीक किया एंड शी वॉज बैक टू द वर्क. सिमिलरली अ सीनियर लैप्रोस्कोपी सर्जन 67 और मे बी 64 ईयर ओल्ड. ओके. एंड उनको वो साल भर से टाल रहे थे अपने नी का सर्जरी का. फिर उन्होंने थक के जब सोचा कि अब नहीं हो सकता तो ही केम. ही ऑप्टेड फॉर रोबोटिक्स इन 3 weeks टाइम. 3 हफ्ते के अंदर अंदर ही वॉज अगेन सीइंग हिज पेशेंट्स एंड ही वॉज हिमसेल्फ ही वॉज ऑपरेटिंग इन हिज ऑपरेशन थिएटर 3 हफ्ते के अंदर. तो दीज आर द पेशेंट्स जिनकी जिंदगी इस तरीके की है कि उनको वापस अपना एक्टिविटी लेना है. दे ऑप्ट फॉर इट. नाउ कंसिडर द सिनेरियो वेयर अ मॉडरेटली ओबीस थोड़ी सी एक गृहिणी है जो कि जिनका हु इज एग्जैक्टली नॉट अ होम मेकर. यू विल से कि वो अपने घर में सिर्फ सर्वेंट्स को सुपरवाइज करती हैं. ठीक है. 65 ईयर ओल्ड. थोड़ा डायबिटीज, थोड़ा हाइपरटेंशन, सिडेंटरी लाइफस्टाइल. उनका रिक्वायरमेंट है कि भाई पार्क चली जाऊं. okay. अपने घर में एक बेडरूम से दूसरे बेडरूम चली जाऊं. हाँ. और ट्रेडमिल या ब्रिस्क वॉकिंग तो दूर की बात है. okay. ऐसे जो पेशेंट्स हैं जिनकी हड्डी भी कमजोर होती है उसमें आई थिंक अ कन्वेंशनल और अ नेविगेटेड सर्जरी इज ओके. दे डोंट नीड रोबोटिक सर्जरी. तो ये पेशेंट स्पेसिफिक भी है. बीमारी क्या है मरीज को उसके लिए भी हमें फर्क पड़ता है कि कुछ बीमारियां ऐसी हैं जहां रोबोटिक से ही आउटकम अच्छा होता है. तो इट इज पेशेंट स्पेसिफिक एंड डिजीज स्पेसिफिक. ओके. हर कोई शख्स रोबोटिक सर्जरी नहीं ऑप्ट कर सकता. हाँ, जरूरत नहीं है उसकी. अच्छा, उसकी जरूरत नहीं है. अदर देन दैट, अगर कॉस्ट की ही हम बात करें सो लगभग क्या रहता है? एनी सर्जरी विच इन्वॉल्व्स रोबोटिक्स द कॉस्ट escalates by 15-20%. Okay. Normal initially, yes. Initially, it was much higher. But because of the advent, because of the new technologies coming in, the cost has considerably gone down. Okay. अभी general surgery और onco surgery में, cancer की surgery में, Indian robotics has also come. Oh, wow. The Make in India of the initiative of the government. उससे जो Indian robotic machines हैं वो भी आ रही हैं. Still it is not there in orthopedics. But for cancer surgery it has come. I am aware of that. They are getting installed in different hospitals. Okay, wonderful to know that. Advancements की हमने बहुत बात की, robotics के benefits की भी बात की. But because हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, और अगर हम इसके disadvantages के बारे में या इसके limitations के बारे में भी अगर बात ना करें, I guess वो justify नहीं होगा. So अगर मैं आपसे ये पूछना चाहूँ, robotic surgery के क्या कोई disadvancements या कोई limitations हैं, कुछ है ऐसा, तो वो भी अगर आप ज़रूर से बताएं. रोबोटिक जो है बेसिकली उसके लिए देयर हैज़ टू बी अ लर्निंग कर्व. बिकॉज द डॉक्टर, जो डॉक्टर रोबोटिक्स यूज़ कर रहा है, उसे मालूम होना चाहिए कि वो किस तरीके से काम करेगा. ओके. जो रोबोट है वो किस तरीके से काम करेगा. जो भी सर्जन है उसको एक अच्छा एक्सपीरियंस होना चाहिए. एटलीस्ट 5,000 कन्वेंशनल प्रोसीजर उसने करे हुए होने चाहिए. 5,000. Then they qualify to enter into robotics. Because robotics में robot is going to follow what the surgeon says. यानी कि मशीन भी फ्लॉ कर सकती है अगर आप उतना ट्रेन नहीं हो. अगर सर्जन ने मशीन को कंट्रोल करने की कैपेबिलिटी सर्जन की नहीं है इतनी अच्छी, तो गड़बड़ तो हो ही सकता है. Actually it is a machine. Yes. दूसरा जो है, एक आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ. सपोज सर्जन इज होल्डिंग द नाइफ एंड सर्जन इज कटिंग द टिश्यू. ओके. सर्जन नोज कि उसका कितने प्रेशर पे उसका नाइफ कितना डीप जाएगा. इसको हम बोलते हैं सेंस ऑफ प्रोप्रियोसेप्शन. यस. ओके.
टिश्यू हार्ड कितना है तो सर्जन उसको उस तरीके से टैकल करता है. दैट इज समथिंग विच इज ह्यूमन. ये चीज एक मशीन को टीच करना इज अ चैलेंज. मशीन के आर्म के अंदर प्रोप्रियोसेप्शन है बहुत लिमिटेड. तो इफ द मशीन इफ आई एम ग्रैबिंग दिस बॉटल आई नो हाउ मच फोर्स आई हैव टू अप्लाई ताकि ये क्रश ना हो जाए. यस. इफ द मशीन के जो आर्म है वो अगर इसको ग्रैब कर रहा है अगर हल्के से ग्रैब करेगा तो छूट जाएगी. यस. ज्यादा प्रेशर लगाएगा तो फट जाएगा. क्रश हो जाएगी. तो इमेजिन कि दिस बॉटल इज अ ह्यूमन टिश्यू. ओके. नाउ आई कैन कंप्लीटली अंडरस्टैंड दैट इज द थिंग. Yes. So it comes with experience. It's all in the hands of surgeon only. How robotic surgery will be done. Yes. Exactly. अच्छा मैं कुछ एक दो articles पढ़ रही थी. मैं medico नहीं हूँ, इस field से भी नहीं हूँ. But then before doing this interview, कुछ एक दो जगह जो मैंने articles पढ़े और उसमें अगर history की बात करें तो कुछ skepticism involved थे कि people were skeptical about robotic surgery. In India or in world, I don't know, ऐसा कुछ mention नहीं था, but आपसे जानना चाहूँगी because you are into this field, क्या लोगों के कुछ skepticism आपको face करने को दिखे हैं, क्या आपने से कुछ देखा है? Very true. अगर वो आप share करें. Very true. मैंने जैसे आज मैंने OPD किया and we because of the surgical volume every day I book 5 or 6 patients for the surgery. Robotic? Both robotic and conventional. Okay. Now two patients they were educated. It is not something that they were from village background. वो आए उन्होंने कहा डॉक्टर साहब मेरी मिसेस का है हमने ओपिनियन लिए हुए हैं इनका नी रिप्लेसमेंट करना आप करो. तो फिर वो when I was writing the prescription वो कहते डॉक्टर साहब मुझे मालूम है सब रोबोटिक्स हो रहा है यहाँ लिखा भी है आप ही करना डॉक्टर साहब वी डोंट वॉन्ट एनी रोबोट यू डू इट विद योर ओन हैंड्स. सो यू नो इट इज अ न्यू टेक्नोलॉजी. हाँ मुझे मालूम है कि उनको हम कन्वेंशनल से भी रिजल्ट दे सकते हैं. प्रोज एंड कॉन्स पेशेंट काउंसलिंग एवरीथिंग इज डन. ओके. सो वी नेवर इम्पोज एनी वन टू फॉलो रोबोटिक सर्जरी. विसविस देर आर पेशेंट्स हु से डॉक्टर साहब आई हैव कम हियर बिकॉज यू आर अ गुड सर्जन बट बिकॉज रोबोटिक इज इंसॉल्ड तो आप रोबोटिक्स ही करना. तो दोनों चीज़ें हैं. इट इज़ समथिंग लाइक फ्रॉम गोइंग फ्रॉम हेयर टू मुंबई अगर कोई राजधानी में जाना चाहता है कोई फ्लाइट में ही जाना चाहता है हो सकता है कोई और टेक्नोलॉजी नया आ जाए तो वो लोग यूज करेंगे ड्रोन. नो आई मीन वेन देर वॉज अ ट्रांस एटलांटिक फ्लाइट फ्रॉम लंडन टू न्यूयॉर्क देर वॉज अ टाइम जब कन्वेंशनल फ्लाइट जाती थी और कॉन्कॉर्ड भी था. कॉन्कॉर्ड एक्सपेंसिव था लेकिन आधे से कम टाइम में पहुंचाता था जब तक वो मिसहैप्स नहीं हुए और डिसकंटिन्यू हो गया तो पीपल ऑप्टेड. तो इट इज द माइंडसेट ऑफ द पेशेंट्स बट समहाउ हेल्थ एंड नी रिप्लेसमेंट सर्जरी इट इज समथिंग जहां पर रिस्क बेनिफिट रेशियो अगर हम देखें रोबोटिक्स से वो कंसिडरेबली कम हो रहा है. ओके. क्योंकि कन्वेंशनल इंस्ट्रूमेंट्स में हम काफ़ी ज़्यादा बोन की इंटीग्रिटी को ब्रीच करते हैं. ओके. उससे ही फॉल आउट है कि कॉम्प्लिकेशंस होती हैं थर्ड डे पे फोर्थ डे पे या 15 दिन के बाद. वो सारी चीज़ें काफ़ी कम है बिकॉज ऑफ रोबोटिक्स. एग्जैक्टली. ये एडवांटेजेस हैं. तो मेरे को ऐसा लगता है कि आने वाले 10 साल में इट इज़ गोइंग टू बी मोर एंड मोर ऑफ रोबोटिक्स एंड AI रादर देन कन्वेंशनल. इट इज़ गोइंग टू हैपन because this thing happened for knee replacement also. I am doing knee replacement surgeries for last 22 years. And I remember in my first year of practice after getting trained from abroad and everything to maine 6 mahine mein kul 2 knee replacement kiye the. Okay. That was in 2006 kyunki acceptability kam tha. Kam patients karate the. But now the acceptability with the advent, with the results, the acceptability of one particular surgical modality has become very high. Okay. So this is how I think jo technology hai, usse jab patients ko benefit milega, to with word of mouth, acceptability aur ek kahin na kahin trust badh jayega. Apne aap badh jayega. Ek aakhri sawal jo main aapse lungi, kyunki मेरे जैसे वो लोग जिनको ना मेडिकल की कोई जानकारी ना वो कोई बीटेक या इंजीनियरिंग की फील्ड से आते हैं, इज AI एंड रोबोटिक्स सेम और डिफरेंट? नो, दे आर डिफरेंट. ओके. AI जो है अभी
इतना ज़्यादा उसका रोबोटिक्स में इंटीग्रेशन नहीं हुआ है। अच्छा, ओके। जो एआई के अलावा जो दूसरी चीज़ है वो है ऑगमेंटेड रियलिटी, एआर। एआर, यस। ऑगमेंटेड रियलिटी का एमलगेमेशन ज़रूर हुआ है मेडिकल फील्ड में खासकर नी रिप्लेसमेंट में। और ये अगर दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें हम नी को व्हेन वी ओपन, द सर्जन जो है एक तरीके के गॉगल्स पहनता है। सपोज दिस इज अ गॉगल एंड ऑन दिस साइड देयर विल बी अ कैमरा। ओके, इस गॉगल पे देयर आर सेंसर्स। जब हम नी ओपन करते हैं तो नी के ऊपर एक सेंसर लगा देते हैं। ओके, एंड देयर इज अ कंसोल, अ सिंपल लैपटॉप विद अ नॉर्मल कैमरा, और उसमें भी इंटीग्रेटेड होता है वो सेंसर। दिस सेंसर और नी के ऊपर जो सेंसर है एंड द सेंसर ऑन द लैपटॉप, दे वर्क ऑन इंफ्रारेड, समथिंग लाइक दैट। ओके, तो व्हेन वी ओपन द नी, वी पुट द सेंसर ऑन द नी, तो सर्जन ने अगर वो गॉगल पहना है, ही इज एबल टू सी व्हाट इज द अलाइनमेंट एंड व्हाट इज द एक्सिस ऑफ द डिजीज्ड लेग। उस कैमरे में ऐसी टेक्निक्स, यस, उस कैमरे में दिखता है, छोटे से कैमरे में, इन सिंगल आई। ओके, सेम चीज इज विजिबल ऑन द स्क्रीन ऑफ दैट लैपटॉप। ग्रेजुअली व्हेन वी ओपन एंड व्हेन वी प्रोसीड विद द सर्जरी, देन इमेज ऑफ द नी इज फॉर्म्ड इन दिस कैमरा। इट टेक्स अराउंड माइक्रो सेकेंड्स इन ऑल दिस थिंग। फिर हम नी का अलाइनमेंट एडजस्ट करने के लिए और जो डिजीज्ड बोन है उसको हटाने के लिए जब हम इंस्ट्रूमेंट पैनल नी के ऊपर लगाते हैं, तो ये पैनल मुझे 3D में किस तरीके से लगाना है वो आई हैव टू अलाइन विद द इमेज इन द कैमरा हेयर। ओके, तो व्हेन आई एम पुटिंग दिस एंड आई एम सीइंग इट ऑन द कैमरा इन द गॉगल्स, तो गॉगल में जो इमेज आ रही है और ये जो इमेज है, मुझे दोनों को पैरेलल करना है। पैरेलल करने के बाद फिक्स करना है और सर्जरी करनी है। सो सिंपल। और ये कितना इस वक्त प्रैक्टिस में है? दिस इज अ न्यू टेक्नोलॉजी। ओके, एंड इन दिस इन दिल्ली एंड इन दिल्ली NCR वी वर द फर्स्ट हॉस्पिटल टू डू इट। वाओ, उससे पहले फोर्टिस हॉस्पिटल नोएडा। या ओके, इट वाज, ये चंडीगढ़ में डेमोंस्ट्रेट हुआ था अभी एक महीना पहले। दिस टेक्नोलॉजी हैज कम फ्रॉम पेरिस। वाओ, एंड इसमें रोबोटिक्स और बाकी सब चीजों का इतना यूज नहीं है। ओके, इट इज डन बाय द सर्जन, बट अगेन इट इज ऑगमेंटेड रियलिटी यूजिंग द सेंसर्स एंड कॉस्ट इज लेस एंड पेशेंट्स को बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा। बट अगेन ये जो सर्जरी है, इट द कंसेप्ट एंड द फिलॉसफी ऑफ दिस टेक्नोलॉजी इज डिफरेंट इन कंपेरिजन टू रोबोटिक्स। ओके, ऐसे केसेस में जहाँ पर रोबोटिक्स का रोल है, खासकर पार्शियल नी रिप्लेसमेंट में, वहाँ पर दिस विल नॉट वर्क। अच्छा, ये कंप्लीट नी रिप्लेसमेंट के लिए ही है। ओके, विस रोबोटिक्स में हम नी रिप्लेसमेंट, पार्शियल नी रिप्लेसमेंट, अगर किसी का दोबारा से नी रिप्लेसमेंट करना है, हिप रिप्लेसमेंट, ये सब कर सकते हैं। ओके, दिस टेक्नोलॉजी जिसको हम पिक्सी बोलते हैं, इसमें हम सिर्फ नॉर्मल कन्वेंशनल नी रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। ये लिमिटेशन है। यस, सो आई गेस बहुत कुछ आज हमें जानने को मिला है इन डिटेल, बहुत ही आसान भाषा में, कि आखिर क्या है ये रोबोटिक सर्जरी, इसका इस्तेमाल इन प्रेजेंट, इन फ्यूचर हम क्या कर सकते हैं और क्या बदलाव ला सकते हैं हम एक ह्यूमन हेल्थ की अगर हम बात करते हैं। सो थैंक यू डॉक्टर अतुल मिश्रा हमारे साथ जुड़ने के लिए ऑन ABP लाइव पॉडकास्ट। आखिर में आपसे मैं ज़रूर से ये पूछूंगी, अगर कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रिलेटेड टू रोबोटिक सर्जरी व्हेन इट कम्स टू नी रिप्लेसमेंट इस एरिया में अगर हमने मिस कर दी है और अगर लोगों के लिए जानना ज़रूरी है, वो आप बिल्कुल बता सकते हैं। लास्टली मैं यही कहना चाहता हूँ कि यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी इन द हैंड्स ऑफ पीपल हु आर ट्रेंड इन इट इज़ डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प, क्योंकि कोई भी मेडिकल टेक्नोलॉजी तब तक फ्लोट नहीं होती है कमर्शियल यूसेज के लिए जब तक उसके प्रूवन रिजल्ट्स ना हो। तो रोबोटिक टेक्नोलॉजी के प्रूवन रिजल्ट्स हैं, साइंटिफिक लिटरेचर अवेलेबल है जिसमें प्रूवन रिजल्ट्स हैं, इट इज़ helpful and going to be more helpful to the patients in future. Exactly. So thank you so much. आपके भी अगर कुछ सवाल हो, आप हमें in the comment section जरूर से बता सकते हैं। Video अच्छा लगा हो, so do like, subscribe and share to ABP Live Podcasts.